केंकड़े की सीख। एक बार एक केंकड़ा और उसकी माँ समुद्र किनारे टहल रहे थे। माँ ने देखा कि केंकड़ा टेढ़ा मेढ़ा चल रहा है। उसने कहा, बेटा सीधा चला करो। केंकड़े ने जवाब दिया, माँ पहले आप सीधा चलकर दिखाइए। माँ ने कोशिश की, लेकिन वह भी टेढ़ी मेढ़ी ही चली। तब केंकड़े ने कहा, माँ दूसरों को सीख देने से पहले खुद सही तरीका अपनाना चाहिए। शिक्षा। दूसरों को उपदेश देने से पहले खुद अच्छा उदाहरण बनना जरूरी है। कहानी अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। धन्यवाद।